सब्सक्राइब करें कुकिंग गुरु सुधा चैनल को, दबाएं बेल आइकन नई रेसिपी को देखने के लिए। नमस्कार, वेलकम टू कुकिंग गुरु सुधा। मैं आपकी सुधा रानी गुप्ता। आज आपको बनाना सिखाएंगे चावल की फिरनी। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बच्चे बड़े सभी पसंद करते हैं। जैसे कोई त्योहार है उसमें बना लीजिए या ऐसे नाश्ते में बनाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आइए देख लेते हैं इसकी तैयारी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए देखते हैं। चावल को अच्छे से धो के कम से कम 1 घंटे के लिए भिगो दीजिए। उसके बाद इसका पानी निकाल के और मोटा मोटा इसको पीस लीजिए। देसी घी, दानेदार शक्कर, काजू, बादाम, पिस्ता, कद्दूकस की हुई गरी, किशमिश, इलायची, फुल क्रीम, ताजा दूध। आइए बनाने की तैयारी करते हैं। देखिए 2 चम्मच देसी घी डाल के अच्छे से गरम कर लिया है। अब इसमें ये चावल डाल देते हैं। ये पिसा चावल है। इसको 2-3 मिनट तक भून लेंगे जब तक हल्का गुलाबी ना हो जाए। ये देखिए धीमी धीमी आंच में इसको हमने भुना है और कम से कम 5 से 6 मिनट तक। जैसे कलर भी चेंज हो गया है इसका। अब इसमें हम दूध डाल देते हैं। बीच बीच में इसको चला दें इस तरह। उसको धीमी धीमी आंच में इसी तरह हम पकने देंगे। इसको ढकेंगे नहीं ताकि पक भी जाए और फिरनी गाढ़ी भी अच्छे से हो जाए। ये देखिए बिल्कुल रबड़ी जैसा ये बन के तैयार हुआ है और इसको बनाने में हमें कम से कम 15 मिनट लग गया है। क्योंकि धीमी धीमी आंच में इसको जितना धीमी आंच में पकाएंगे उतना अच्छा ये इसका फ्लेवर भी आएगा और जो चावल के दाने पीसे रहते हैं वो अच्छे से खिल के आ जाते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा गाढ़ा सा हो गया है। अब हम गैस बंद कर देते हैं। इसमें ये 100 ग्राम शक्कर है, इसमें डाल देते हैं। उसको भी अच्छे से मिला लेंगे जब तक चीनी हमारी घुल ना जाए। ये देखिए सारी चीनी अच्छे से घुल गई है। ये देखिए अब इसमें हम डाल देते हैं ड्राई फ्रूट, कद्दूकस की हुई गरी, बारीक कटे हुए काजू, बादाम, पिस्ता, कुटी हुई इलायची, किशमिश। इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए अच्छे से मिल गए सारे ड्राई फ्रूट इसमें। अब किसी डोंगे में या कटोरी में इसको पलट के और फ्रिज में रख के ठंडी ठंडी सर्व करेंगे। ये देखिए ठंडी ठंडी स्वादिष्ट फिरनी तैयार है। आप भी अपने घर में जरूर बनाएं और टेस्ट करें। ये सभी को बहुत पसंद आती है और हमें बताएं कि आपको कैसी लगी। मैं सुधा रानी गुप्ता आपसे फिर मिलूंगी एक नई डिश के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।